अस्सलामुअलैकुम। आज फिर नई वीडियो के साथ हाजिर हैं भाईजान। आज की फिर आपको नई एक अपडेट देते हैं। जोड़ों ने काफ़ी सारे अंडे दे दिए हैं, काफ़ी सारे जोड़ों ने बच्चे भी निकाल दिए हैं। तो ये देख सकते हैं, ये बच्चे भी काफ़ी बड़े हो गए हैं माशाल्लाह। देख सकते हैं काफ़ी बड़े बच्चे हो गए हैं, ये देखिए। उसके बाद इसके नीचे मैंने किसी और जोड़े के बच्चा निकाल लिया है। नीला कमगर बच्चा जोड़ा है ना मेरे पास, उसका बच्चा मैंने इसके नीचे रखा है। इसके इतने अंडे ख़राब हो गए हैं, बहुत नहीं डाला इस पर। काफ़ी कबूतर एजेड है, देख सकते हैं आप। तो उसके नीचे मैंने नीले मगर का बच्चा रख दिया। चले आए आगे जाके देखते हैं। ये खाकियों के बच्चे हैं। इस बार ये खाकी है और दूसरा पता नहीं काला सा निकाला है। मैंने समझ नहीं आई इस बार कैसा बच्चा निकाल दिया इन्होंने। 12 लाख क्या हो सकता है। इसके बाद ये टेडी गोल्डन है मेरे जी, नाक टेडी है, मादी गोल्डन है। ये बच्चा उसका एक और एक बच्चा ही पीछे है। देखिए बड़ा सीन बच्चा इसने गोल्डन से निकाला है। ये देखिए ये गोल्डन बच्चा, दूसरा भी गोल्डन ही है, लेकिन बाद में वो ज़रा सा हल्का हो जाएगा। उसके बाद ये देखिए जिसने दोबारा अंडे दे दिए मादी ने दोनों। इसका एक बच्चा नीचे जोड़े के नीचे पड़ा हुआ, एक मर गया। इस जोड़े के नीचे ये बच्चा इसी का। खैर ये कसूरी जोड़ा है जी मेरा, माशाल्लाह से बेहतरीन बच्चा है। इसका भी पाल गया, ये देख सकते हैं आप। अल्लाह के फजल से बहुत बेहतरीन पाल गया, कसूरी सा बच्चा है। ये नीचे गोल्डन जोड़ा है, ये भी दोनों पाल गए हैं माशाल्लाह। मादी फिर अंडों पे आई भी है इसकी, देख सकते हैं आप। कैसा खुंदा है इसका बाज बचेगा, ये देख सकते हैं। फिर ये टेढ़ी जोड़ा है, ये भी मादी अंडों पे आई भी है। बच्चा इसका भी पाल गया है माशाल्लाह। ये कमगर जोड़ा है नीचे, ये लखा कमगर साथ गोल्डन मादी है। दो बच्चे हैं माशाल्लाह से, पाल गए हैं इसके भी। लेकिन मादी ने मैं अंडे फिर अंडे दे दिए दोबारा से दो, ये देख सकते हैं। छोटे बच्चे हैं, 7 अंडे हैं। ये लाखा कबूतर है, इसका बच्चा मैंने दूसरे जोड़े के नीचे रखा है और ये गोल्डनों का बच्चा है। तो ये खाकी जोड़ा है, इसका बच्चा पाल गया, मैंने दूसरी साइड भी छोड़ दिया। ये जोड़ा तोड़ा है अभी। ये जी नीला मगर है, जिसका जोड़ा बच्चा मैंने दूसरे जोड़े के नीचे रखा है, ये देख सकते हैं आप। वो ज़रा छोटा रह गया था तो इसलिए मैंने उठा के दूसरे जोड़े के नीचे रख दिया। तो उसके बाद ये पैंतियों वाली मादी दिखाते हैं। ये सफ़ेद मादी है जी, ये भी अंडों पे आई हुई है। उसके बाद ये पैंतियों वाली मादी है, उसके 2 बच्चे हैं। ये माशाल्लाह से पाल गए हैं, दोनों सही हैं, सलामत जा रहे हैं, अल्लाह के फजल से सही पाल रहे हैं। तो ये जी दूसरा 35 वाला जोड़ा, इसका भी बच्चा सही पाल गया। एक मार गया था, एक पाल रहा है सही। ये जी सब्ज़ गली मादी, दोनों बच्चे सही जा रहे हैं। एक बीमार सा ज़रा लग रहा है ये आगे वाला, क्या हो सकता है। ये टेढ़ी जोड़ा है, इसका एक अंडे में भूत नहीं पड़ा था। एक अंडा इसका अपना है और एक बच्चा इसका अपना है। ये मेरे ख्याल से आगे वाला पीछे वाला लाखा जो बचा है ना, वो लाखे जोड़ेगा ये वाला, जिसकी साफ़ नोक है मेरे ख्याल से। हाँ ये वाला, तो एक इसका अपना बच्चा है। ये फिर कोई मादी है जी, जलसीरी चुई, इसे भी दोनों अंडे दे दिए हैं। बैठी हुई मादी, ये 35 वाला नया जोड़ा लगाया मैंने। ये आगे पट्टी मेरे घर की है, ये अच्छा जोड़ा लगा है। तो ये बुजुर्ग है, इनके साथ मादी लगानी है ये बच्चे पलवाने के लिए। चलो तो उसके बाद ये टेढ़ी जोड़ा है, जिसने भी अंडे दे दिए। देखते हैं ये बुढ़ डालता ही नहीं डालता इस बार। खैर ये सब्ज़ चिंगा नार है जी, इसके साथ कसूरी मादी लगी हुई है। इससे भी दोनों अंडे दे दिए हैं, बच्चा भी माशाल्लाह पाल गया इनका। फिर ये फिरोजपुरी मादी है, सब्ज़ गला नार लगा है। एक बच्चा इसका मर गया था और एक ये पाल गया, साथ ही है। फिर सफ़ेद वैष्ण मादी मेरी है, ममनोका नार लगा हुआ है। 2 बच्चे हैं, दोनों पाल गए हैं माशाल्लाह से इसके, देख सकते हैं। एक बाप पे गया और एक माँ पे गया, वैशी सा। तो ये मादी फिर अंडों पे आई भी है। उसके बाद ये नीचे ललसीरा जोड़ा है मेरा लाखा, इससे भी दोनों अंडे दे दिए हैं। हाँ दोनों पड़े हुए अंडे भी माशाल्लाह भरे हुए हैं। ये फिर जौन सीरा जी मेरा घर का अलावा घर का पटा, इससे भी दोनों अंडे दिए हैं माशाल्लाह से। उसके बाद ये नीचे ममनोका जोड़ा है मेरा, छतरी वाला मकोया, 2 अंडे इसके भी हैं माशाल्लाह से। 2 बच्चे इसके बिग पले हैं, मैंने दूसरी साइड पे छोड़े हैं। उसके बाद आगे आएंगे ये नया जोड़ा मैंने लगाया। फिरोजपुरी नार है मेरे घर का, साथ है गोल्डन वादी मगर से मेरे घर की है। तो मैं दूसरी छत पे दी हुई थी जोड़ों के लिए, फिर मैं वापस ले आऊँगा, मैंने इसके साथ लगाई है। और इससे भी तक अंडे नहीं दिए। उसके बाद ये लाखा जोड़ा है कोल, इसने भी अंडे दिए हुए थे, पता नहीं बच्चे निकले हैं या नहीं। अभी तक बच्चे नहीं निकले इसके, दोनों अंडे ये नीचे देख सकते हैं। उसके बाद ये जी आगे गोल्डन बचा है, फिरोजपुरी नार और साथ गोल्डन मादी लगी, उसका बच्चा ही।
माशाल्लाह ठीक पाल रहा है। ये देखिए सब्ज़ गला कबूतर गोल्डन बादी के साथ ये बचा है, इसका भी बच्चा पाल गया माशाल्लाह सही जा रहा है। ये एक पैंटीवल जोड़ा गया था मैंने, ये देख सकते हैं आप, ये नर है और ये मादी है साथ में। मादी थी अंडे को बांध, अल्लाह करे मादी अंडे दे दे। अब झोल तो बनी हुई है, अब अल्लाह खाया भी करे इसकी। ये देखें जी माशाल्लाह से, ये मेरा राशि जोड़ा, ये बच्चा भी माशाल्लाह पाल गया, ये काफ़ी बड़ा होगा। मादी ने फिर दोनों अंडे दे दिए, ये देख सकते हैं आप। उसके बाद ये दूसरा बुजुर्ग जोड़ा है मेरा जी, इससे फिर मादी ने इसकी भी दोबारा अंडा दे दिया जी। वैशी जोड़ा, इसके बच्चे किसी और जोड़े के नीचे चला दिए मैंने। फिर ये दूसरा वैशी जोड़ा है माशाल्लाह से, सही बच्चे दोनों पाल रहे हैं इसके, ये देख सकते हैं आप। ये वैशी जोड़ा है जी, इसका बच्चा भी किसी ने भाई ने किसी और के नीचे चला दिए हैं। ये 2 अंडे ख़राब रखे हैं, एक बच्चा इसका वैसे पाल के दूसरी साइड पे मैंने छोड़ा हुआ, मादी वाली साइड पर जोड़ों के लिए। फिर ये देख सकते हैं जी माशाल्लाह जी, इस मादी ने भी दोनों अंडे दे दिए हैं, वैसे जोड़ा ये। उसके बाद ये है जी, ये आजकल में बच्चे निकाल दिए, वो बल्कि माशाल्लाह निकाल दिए बच्चा इसने निकाल दिया है। उसके बाद ये चूहा जो वैशी जोड़ा है, सफ़ेद नारा वैशी है, साथ चूही मादी लगी है, 2 अंडे इसने भी दिए हैं। और ये मादी मेरी अंडे बंद हो गई थी, ये वाली, इसके नीचे मैंने ना ये नीचे जो बूढ़ा कबूतर दिखाया ना आपको, उसका बच्चा एक रखा है इसके नीचे। तो ये थी जी मेरी आज छोटी सी अपडेट, ठीक है भाइयों। तो कमेंट में बताएं आप कि आपको ये कैसी लगी मेरी वीडियो। तो ये छोटा सा शौक़ था जी मेरा आज का, माशाल्लाह से ये छोटी सी अपडेट है। ये कबूतर मस्ती में दाना शाना डाल दिए, कबूतरों ने दाना खा लिया, ये देख सकते हैं। कबूतर भी सारे मस्ती में माशाल्लाह से, ज़बरदस्त जा रहे हैं कबूतर। मौसम भी ख़राब हो गया, हवा तेज़ चल रही है, ये देख सकते हैं। दाना शाना डाल दिया और ट्रे पड़ी, यहाँ सफाई भी की है छत की, छत साफ़ सुथरा हुआ है, देख सकते हैं आप। बीटे वीटे गायब हो गए हैं सारे, बहुत गंद बना हुआ था, तो छत की सफाई की है। बारिश तो हो नहीं रही थी, खैर अब अंदर खुड़ों की सफाई रह गया, खुड़ों की सफाई ऊपर की करनी है, नीचे खुड़ों की भी सफाई करनी है। तो अभी टाइम जून में मिलेगा तो सफाई करेंगे इंशाल्लाह ताला, टाइम के साथ साथ। लगे जोड़े हैं जी ये माशाल्लाह, ये देख सकते हैं आप। एक जोड़े ने बच्चे निकाल दिए, 2 दूसरे जोड़े ने बहुत ही नहीं डाला अंडों में, अंडे गंदे हो गए उसके, ये देख सकते हैं। ये मादियों वाली साइड है मेरी, दाना पानी डाल दिए। तो ये सेटिंग देख सकते हैं, कबूतरों के गुल निकल आए हैं, कबूतर गुलों में मेरे काफ़ी। तो बस तकरीबन नज़दीक ही अब हफ्ता 10 दिन तक कबूतर उड़ना शुरू हो जाएंगे मेरे, ये देख सकते हैं। गुल शुल तैयार हैं, दाना डाला हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला ये कबूतर रेडी हैं अब तकरीबन मेरे। इनको दूसरी छत पे भेजेंगे, शिफ्ट करेंगे अब। जो कबूतर मेरे उड़ रहे हैं इनको दूसरी छत पे शिफ्ट करना शुरू कर देंगे हम। ये देख सकते हैं आप, ये गोल शोल इनके देख सकते हैं कैसे कबूतरों के गोल पूरे हो गए हैं तकरीबन। काफ़ी सारे कबूतरों के पर कोई कमज़ोर आए हैं, हालांकि दाना भी बहुत अच्छा डाला है, लेकिन समझ से बाहर हो गई है कहानी कि पर क्यों सही नहीं है। खैर ये देख सकते हैं आप, ये दुमे शुमे देख सकते हैं, पार शर देख सकते हैं किस तरह बाहर आ गए हैं। ये दुमे और पार आ गए हैं कबूतरों के, ये देखिए बेहतरीन माशाल्लाह, क्या बात है जी। सारे माशाल्लाह नाके ले रहे हैं, सब उड़ाने वाले हैं।